सर्दियों का मौसम प्रारंभ हो चुका है और इस मौसम में सर्दी, जुकाम, कफ, खांसी होना, बलगम होना आम बात है। लेकिन इन सब से छुटकारा पाया जा सकता है। इसके लिए आपको रोज सुबह सो के उठने के तुरंत बाद 1 गिलास गुनगुने पानी में 1.5 इंच से 2 इंच तक अदरक को कूट करके डाल के बॉयल करना है। और बॉयल करने के बाद जब पानी आधे गिलास बच जाए तो उसे छान करके पीना है। अगर प्रत्येक दिन ऐसा करते हैं तो सर्दियों के मौसम में वायरल इन्फेक्शन से आप बच सकते हैं। आपकी बॉडी हिट रहेगी और इससे पेट की चर्बी भी कम होती है।